हे गाइस, वेलकम बैक टू यूट्यूब चैनल हर हर महादेव। तो गाइस, पिछले एक महीने से मैंने एक भी ब्लॉग नहीं डाला है और मेरे यूट्यूब चैनल पे एक महीने से कोई भी ब्लॉग नहीं आया है, जिसका रीज़न आपको पता ही है। लास्ट ब्लॉग मैंने बताया था कि मेरी जो बाइक है उसके इंजन में काम आ गया है, जिससे मैं लॉन्ग राइड नहीं कर पा रहा हूँ। लेकिन आज एक और प्रॉब्लम आ गई है। वो प्रॉब्लम क्या है मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये खड़ी अपनी पैंथर और देखो यहाँ पर मैंने चाबी ऑन की, फिर ऑफ की, फिर ऑन की, कुछ भी नहीं आ रहा देखो सामने। और इसका जो रीज़न है, मुझे जहाँ तक लग रहा है, क्योंकि एक महीने से बाइक खड़ी है तो शायद चूहों ने काट दिया होगा वायर वगैरह। ओपन करके देखता हूँ फिर बताता हूँ आपको। यहाँ पर हो चुका है बहुत बड़ा कांड। मैंने जो सोचा था वही हुआ। चूहों ने देखो पूरा यहाँ पे वायरिंग वगैरह काट दी। और ये जो है ना, ये फर्स्ट एड किट थी भाई, पूरी खा गए वो और यहाँ से वायरिंग कट कर दी। लेकिन इसको मैंने अभी वापस से जोड़ा है, लेकिन फिर भी ऑन नहीं हो रही है। और देखो यहाँ पर भी, अगर ये यहाँ से प्रॉब्लम रहती ना तो अभी तक तो मैंने ठीक कर दी होती, लेकिन शायद अंदर और कहीं से प्रॉब्लम है। तो अभी मैंने शोरूम पे बात की है कि यहाँ से बाइक को रिसीव करने की, लेकिन वो लोग बोल रहे हैं कि आपको लेके आना पड़ेगा। तो अभी मैं जाता हूँ और कुछ लेके आता हूँ, टेम्पो वगैरह। अब मेरा मूड है कि बाइक की जो वायरिंग है उसका काम तो हो रहा है, साथ में बात करता हूँ और इंजन का भी काम करवा लेते, तो हमारी राइड कंटिन्यू रहेगी। क्योंकि अभी गाड़ी अपनी 70,000 किलोमीटर चल चुकी है। तो चलिए फटाफट से जाते हैं और कुछ लोडिंग लेके आते हैं और बाइक को ले जाते हैं शोरूम पे। लोकल में वही 100-200 का पेट्रोल डलवा है एक भाड़े पे, फिर 100 का डलवा, फिर 200 का डलवा, 500 का। सस्ता ही थी, बहुत सस्ता ही थी वैसे 10 साल पहले। 10 साल पहले बहुत सस्ती थी। मतलब तब मेरी उम्र 17-18 की थी, लाइसेंस भी नहीं बना था मेरा। और ये छोटा हाथी मैंने मतलब चला दिया होगा 20-30 हज़ार किलोमीटर चला दिया होगा। हाँ, मतलब मेरे गाँव से मैं इंदौर भी आता था ये हाथी लेके। ट्रैफिक भी नहीं था। हाँ, ट्रैफिक भी नहीं था। ये 10 साल के अंदर भी हुआ था। हाँ, 10 साल के अंदर ना। ये बनारस में कोई ज़्यादा कीमत का नहीं था। सही है, मतलब ज़्यादा कीमत नहीं थी 10 साल पहले, 4-5 लाख का। सही बात। तो बस का वेट करते हैं और यहाँ से जाएंगे पहले भोरकुआ जाने के बाद हम लोग विजयनगर के लिए बस लेंगे।
भाई मैं पहुंच चुका न्यूटन मीटर, जहाँ पे अपने बाइक दी थी सर्विसिंग के लिए। और पीछे खड़ी अपनी बाइक का लुक देखो भाई, पूरी तरीके से चेंज लग रही है बाइक। और इंजन का पूरा काम हो चुका है, ये देख सकते हो सारा कुछ ऑयल वगैरह दिख रहा है, पूरा खुला हुआ था भाई। 9 दिन लग गए बाइक को बनते बनते, और अभी मैंने चला के देखी तो काफ़ी स्मूथ चल रही है बाइक। और कहाँ पर दी है, कितना पैसा लगा है, क्या कुछ हुआ है, मैं सारा कुछ बताऊंगा आपको। अभी तो बाइक को मैं रख के जा रहा हूँ, 2 से 3 घंटे और लगेंगे बोल रहे हैं, कि पार्ट्स वगैरह क्लियर करने हैं और थोड़ा सा वॉशिंग वगैरह सारी कुछ करनी है। तो भाई 3 घंटे अभी वेट किया मोनीश भाई के घर पे, और अब निकल रहे पैदल बाइक लेने के लिए। कौन सा एरिया भाई ये? महालक्ष्मी नगर सेक्टर है। महालक्ष्मी नगर सेक्टर ए में, और यहीं पे 1 किलोमीटर होगा जहाँ पे बाइक दी है। और वहाँ के लिए मुझे ना भाई मोनीश भाई ने ही बोला था कि भाई यहाँ पे बाइक ले आओ, तो यहाँ पे थोड़ा बहुत क्या सस्ते में भी काम हो जाएगा और अच्छा काम होता है, क्योंकि यहाँ पे क्या एक काम करवाते रहते हैं। तो चलिए फटाफट चलता हूँ, बताता हूँ कितना क्या होता है बिल। और मैं यामाहा पे क्यों नहीं गया वो मैं बताता हूँ मोटो व्लॉगिंग मोड में। अभी तो भाई की बाइक भी गई हुई है R15M, भाई के पास है R15M, तो वो भी गई हुई है कहीं पे, तो हम लोग पैदल जा रहे हैं। ये पूरा मोटो व्लॉगिंग सेटअप इधर है, और सुनसान गलिया भाई, बहुत गर्मी हो रही है 44 है ना। 44 डिग्री है भाई। मैंने तो ये ले लिया, देखो ये क्या बोलते हैं इसको, पता नहीं कुछ तो बस है, जो भी काम आ रहा है। प्रोटेक्शन दे रहा है ये भी। तो पैदल ही निकल रहे, 1 किलोमीटर है, थोड़ा सा चलना हो जाएगा और गाड़ी रेडी होती है उसके बाद निकलना, क्योंकि मुझे घर भी जाना है। और घर जाना है वो तो ठीक है, लेकिन भाई मुझे चलना है 40-50 की स्पीड पे, और घर अपना 170 किलोमीटर, तो बहुत लंबा जाना है। 5 से 6 घंटे लग जाएंगे मुझे लग रहा है ना। रुक के जाओगे और हर 50 किलोमीटर पे उसको रेस्ट देना है, क्योंकि इंजन नया है और घर जाना भी ज़रूरी है, और बाइक लेके ही जाना है। तो भाई एक बार फिर से हम लोग आ चुके हैं न्यूटन मीटर, और बाइक अंदर बस थोड़ा सा ही काम बचा है, वो हो रहा है, बस हो ही चुका है। भैया कितना टाइम और लगेगा? आधा घंटा और लगेगा। आधा घंटा और लगेगा, फिर अपनी बाइक अपने हाथ में आ जाएगी। और भाई यहाँ पे जो गाड़ियाँ खड़ी है भाई, एक बार वो देखो, ये गाड़ी है कावासाकी 650, और ट्रैम्प खड़ी है वो डुकाटी स्क्रैम्बलर, इधर RS खड़ी है, और यहाँ पर हार्ले डेविडसन हायाबुसा, फिर ये 750 हार्ले डेविडसन स्क्रैम्बलर खड़ी है 1200, और बाहर भी खड़ी है, उधर सामने एक हार्ले डेविडसन खड़ी है, वो स्क्रैम्बलर खड़ी है। तो भाई गाड़ी का बिल बन चुका है, कितना आया मैं आपको बताता हूँ, उससे पहले आप देख लो बाइक पूरी कंप्लीट हो चुकी है। अभी अंधेरा हो गया गाइस, तो ये बाइक अपनी वापस से रेडी हो चुकी है। और एक बार मैं इसको ऑन करके इसका इंजन का साउंड सुनाता हूँ आपको। और किलोमीटर जो हो चुका है 73,853 किलोमीटर। तो चलिए इसको मैं स्टार्ट करता हूँ और सुनो इसका साउंड। तो जी ये साउंड था। इससे पहले जब मैंने बाइक यहाँ रखी थी ना, तब क्रैंक में से आवाज़ आ रही थी और बाइक में से भी काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आ रही थी। लेकिन अब कंप्लीट हो चुका है पूरा काम, और जो बिल आया मैं फाइनली आपको बिल रिवील कर रहा हूँ कितना क्या हुआ है, पकड़ना भाई। तो ये देखो, ये बिल है 1, 2 और 3 पन्ने का बिल है ये। और ये 1 पन्ना, ये 2 पन्ना और ये 3, और टोटल जो बिल हुआ है वो हुआ है 29,392, बोले तो 30,000 टोटल। और ये जो है 26,000, वो कुछ चीज़ें और ऑर्डर करी है, तो वो अगर आ जाती है, देखो यहाँ पे कहीं तो बताया तो भैया ने, हाँ जी, ये जो स्टार लगा है ना, ये 2 चीज़ें, क्लच हाउसिंग और प्राइमरी क्लच गियर, ये दो चीज़ें हैं, इनका भी प्लस करा हुआ है, तो ये चीज़ें भी आ जाएगी, फिर डलवाना है। तो भाई 30,000 का बिल हुआ है, तो ठीक है। मुझे शोरूम पे 45,000 बता रहे थे,
लेकिन भैया है जिन्होंने बोला ये इनकी जो बाइक है उनका काम यहीं करवाते हैं, तो इन्होंने बोला कि भाई न्यूटन मीटर पे आ जाओ। अच्छा काम है। मुझे 9 दिन लग गए। मेरी गाड़ी यहीं आती है ना। मुझे 9 दिन लग गए बाइक को लेते लेते, मतलब मैं वेट कर रहा था, बहुत वेट करा भाई, इतना वेट नहीं होता बाइक के लिए। 9 दिन हो गए, बाइक कंप्लीट हो चुकी है। और शोरूम पे मैंने पूछा था तो एक ने 45,000 बताया था। भोरकुआ पे जो शोरूम है एप्पल हॉस्पिटल के पीछे वाला, जो एप्पल हॉस्पिटल के पीछे है वो वाले शोरूम ने मुझे बताए थे 45,000 रुपये कि सर 45 तो लगना ही लगना है। उसके बाद में यामाहा का ही शोरूम है, एक शोरूम में 45,000, एक शोरूम में 30,000, फिर एक शोरूम में 25,000 और तो शोरूम एक शोरूम पे एक, मतलब यामाहा पार्ट से सारे सेम मिल रहे, लेकिन इतना बिल हुआ था उसमें, मतलब हो रहा था। और रंजीत हनुमान वाले पे गया था तो वहाँ पे हमको 30,000 बताया था कि 30,000 के आसपास आपका काम हो जाएगा। तो भाई शोरूम के चक्कर में सिर्फ इंजन का काम, ठीक है, इसमें काफ़ी चीज़ें और ऐड हुई है, 4-5 चीज़ें। जैसे क्या क्या चीज़ें ऐड हुई है भाई? बहुत सारे पार्ट्स और अलग हो चुके हैं। जो इंजन के पार्ट नहीं। तो गाइस अभी हम लोग आ चुके हैं हमारे मोटो व्लॉगिंग मोड में, और बाइक खड़ी बाहर ले जाते, बिल वगैरह सारा पे हो गया है, कितना क्या हो गया है बता दिया आपको मैंने। ठीक है भैया, ठीक है भैया, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू भैया। भैया जी, हाँ, अरे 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 ठीक है रवि भैया। और ये भैया यहाँ के ओनर, थैंक यू सो मच भैया, काफ़ी अच्छा, मैं पूरा सेटिस्फाइड हूँ अपनी बाइक से, काम से, आपके सारे कुछ से। ठीक है, बाइक चला के प्लीज़ एक बार फीडबैक दीजिएगा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। अब मिलते हैं 500 किलोमीटर के बाद। मुझे ड्रॉप कर देना। हाँ बिल्कुल, नहीं आप पैदल जाओ। जय श्री महाकाल। अब इसकी मेन प्रॉब्लम जो है वो ये है कि इसको मुझे 50-60 की स्पीड पे लेके जाना है। 60 की भी नहीं भाई, 50 पे चलाना है मुझे बाइक। बहुत स्मूथ चल रही है भाई, भाई बहुत स्मूथ चल रही है बाइक। वो तो अभी आपको चलाने में पता चलेगा, है ना। हैंडल को थोड़ा ऊपर करना है मुझे, हैंडल को थोड़ा सा ऊपर करना है मुझे, ऐसा करके, है ना। नहीं पेट्रोल वो हो जाती है कभी कभी, वैसा है ना कि चालू नहीं हो पा रही ना, चली नहीं है ना अभी। जय श्री महाकाल, चले। ओ भाई 9 दिन मुझे 9 महीने के बराबर लगे, पता है। भाई इतना वेट किया ना, इतना वेट किया बाइक का, अब फाइनली भाई ऐसा लग रहा है फिर बहुत अच्छा लग रहा है। स्कूटी पे घूम घूम के कैसा फील आया अभी? स्कूटी पे घूम घूम के थक गया भाई मैं। भाई वाकई में वो भैया की जीएस होगी, लेकिन अपनी एमटी भी एमटी है। ये देखो ना कितना बड़ा लगता है ये एरिया, ये वाला। भैया का क्या है, भैया के पास पैसे है तो कंफर्टेबल हाँ राइड करना चाहते हैं वो। सही बात है, हम भी करते हैं, बट अपने को नॉलेज भी मिलता जाता है ना। हाँ वही बात के जो आए हैं, सही बात है, उतना ज्ञान नहीं है ना, उनके पास उतना पैसा हो सकता है। उनके पास 1250 है जीएस, लेकिन वो नॉलेज नहीं है। वो 25,000 रुपये सिर्फ दे रहे हैं एजेंट को। हाँ उनका उस 25,000 में पेट्रोल भी हो सकता है, स्टे भी हो सकता है, हाँ अच्छा स्टे मिल सकता है जो देंगे, जो कंपनी। सही बात। नहीं मैं जहाँ तक बोला ना, धारचूला के बाद तो अच्छा स्टॉप नहीं मिल, वो अच्छा स्टे नहीं मिलने वाला है, नहीं मिलने वाला वो, क्योंकि उधर का एरिया थोड़ा ऑफबीट है। तो अभी हम लोग रुके थे जहाँ पे बाइक बन रही थी ना, वहाँ पे एक भैया थे, वो बात कर रहे थे, वो उनकी जो ग्रुप है इंदौर से GS 1250 लेके वो लोग जा रहे हैं आदि कैलाश ओम पर्वत की राइड पे, ऋषिकेश होते हुए। तो भाई उनका जो एजेंट था, वो एजेंट ने उनसे लिए 25,000 पर पर्सन, उसमें सिर्फ खाना और रुकना। नहीं है, हाँ 27,000 पर पर्सन। 27,000 ना, तो भाई वो 27,000 तो इसमें मैं बोल रहा हूँ ना अपनी एक ट्रिप हो जाएगी। तो वो ऐसे ही है कि तो भाई बोल रहा था अभी कि भाई एक्सपीरियंस अपने पास है, अपने पास चलो पैसा नहीं है, अच्छी ज़्यादा बड़ी बाइक नहीं है, लेकिन अपने पास एक्सपीरियंस है। तो वो भैया को अभी हम लोग समझा रहे थे कि इधर से ये रूट ले लेना, वो रूट ले लेना, क्योंकि काफ़ी रूट्स का चेंज होते रहते हैं। जैसे ये एक्सप्रेस वे के, तो वो एक्सप्रेस वे थे जाने वाले थे, फिर हमने बताया कि एक्सप्रेस वे मत जाना, क्योंकि दिल्ली में फिर वही मोदी नगर होते हुए जाना पड़ेगा। चलो छोड़ो, बाइक एंजॉय करते। अच्छा ये इंजन लाइट का बोल रहा था क्या भाई? ये हाँ वो बोल रहा था इंजन लाइट की, वो
सेंसर फॉल्ट है, ओके, वो शोरूम से ही हटेगा। तभी मैं बोलूँ ये रेड वाली जो लाइट है यही ना? हाँ, यही से अंदर लेना अपने को। चलो अब मैं निकलूँगा घर यहाँ से। चलो ठीक है ना भाई, जय श्री महाकाल। श्री महाकाल, अच्छे से जाइएगा। बिल्कुल, इतने सपोर्ट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसा कुछ धन्यवाद बोलोगे तो कोई बात नहीं है फिर। चलो ठीक है ना, मिलते हैं और शादी में जरूर आना भैया, मैं वेट करूँगा, ठीक है? चलो जय श्री महाकाल। भाई इतना संभल के चलाना पड़ रहा ना, क्योंकि अभी 30,000 दे के आया हूँ इसके में। तो जी अभी मुझे जाना है घर, क्योंकि घर पे दीदी की शादी है यहाँ से इंदौर से, जो कि 170 किलोमीटर, और इसको भाई 50 की स्पीड पे लेके जाना मुझे। ऐसे तो मैं हर बार जब गया हूँ ना घर तो 2.5 घंटे 3 घंटे में पहुँच जाता था, लेकिन अब मुझे 50 किलोमीटर चलाना है और 50 किलोमीटर के बाद एक स्टॉप देना बाइक को। तो मुझे लग रहा है कि भाई 3 से 6 घंटे लगने वाले हैं मुझे। धीरे धीरे चलना है, और अभी मैं राइड भी नहीं कर सकता हूँ इससे जब तक 2000 किलोमीटर कंप्लीट ना हो। तो जी अभी हो चुके 23,855 किलोमीटर। लो जी पहुँच चुके हैं हम अपने घर। आपके कुछ क्वेश्चन होंगे तो बिल्कुल आप लोग कमेंट कर सकते हो, या फिर मेरे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। ड्रीमर रवि के नाम से अपना इंस्टाग्राम है। तो गाइस ये वाला व्लॉग मैं यहीं एंड करता हूँ। मिलते हैं बहुत जल्द। हर हर महादेव, जय श्री महाकाल। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बाय बाय पैंथर, चलते बहुत जल्द एक राइड पे।